महात्मा गांधी फेल्ट दैट, क्या फेल्ट किया कि फर्स्ट सत्याग्रही नीड टू बी ट्रेन, पहले क्या चाहिए लोगों को ट्रेनिंग देना होगा कैसे ब्रॉड मूवमेंट किया जाता है, किस तरह से सत्याग्रही लोग रेडी ही नहीं है क्या करने के लिए, सत्याग्रही नॉट रेडी फॉर एनी मास मूवमेंट, फर्स्ट महात्मा गांधी थॉट दैट दे शुड बी गिवन प्रॉपर ट्रेनिंग, इंडियंस वर नॉट रेडी फॉर मास मूवमेंट, रेडी ही नहीं था, महात्मा गांधी फेल्ट लाइक दैट। थर्ड एंड सबसे इंपॉर्टेंट रीजन क्या है, चौरी चौरा इंसिडेंट, व्हाट हैपेंड देयर द पीसफुली, द चौरी चौरा कहां पे मालूम है, गोरखपुर में, यहां पे क्या हुआ विलेजर्स लोग पीसफुली मार्च कर रहा था, यूपी उत्तर प्रदेश पीसफुली मार्च कर रहा था, पुलिस ने क्या किया इन लोगों के ऊपर लाठी चार्ज कर दिया, और ये लोग क्या करता है उसके बाद जो है पुलिस पे गुस्सा होकर के पुलिस स्टेशन को बर्न कर देता है, जिसमें कितना पुलिसमैन मर जाता है, 22 पुलिसमैन वेयर killed. So when this news reached to Mahatma Gandhi, he took the responsibility of this 22 policeman's death and he withdrew the movement. So kitna reason hoga yahan pe, three. First, many places violence took place. Mahatma Gandhi felt that satyagrahis were not ready for the mass movement. First, they needed what? Training. Then the mass movement should be started in India. And Chauri Chaura incident. One more we can say that Mahatma Gandhi felt that without the unity of Hindu-Muslim, it was impossible to launch any broad-based movement. So these were the reasons why non-cooperation movement was withdrawn by Mahatma Gandhi. 1922, February, the movement was started in January 1921. 1 year, 11 months ye movement chala, lagbhag 11 months. Non-cooperation movement. 13 months, yes. 13 months चला। इसके बाद क्या हुआ? अब कांग्रेस पार्टी डिवाइड हो गया 1922 में। Like one तरफ moderates, we can call them moderates बोल सकता है। एक moderates है और दूसरा radicals। कांग्रेस पार्टी divided into two groups। Moderates, older leaders were there in moderates। Older leaders, दो नाम बताओ कौन-कौन सा हो सकता है? दिमाग है तो बताओ। जवाहरलाल नेहरू का पापा, मोतीलाल नेहरू। मोतीलाल नेहरू एक ओल्डर लीडर हुआ और अच्छा नाम था सी आर दास, चित्तरंजन दास और भी बहुत लोग था। ये लोग क्या बोलने लगा कि अब नो मास मूवमेंट, अब मास मूवमेंट नहीं करना है। क्यों नहीं करना है कि मास मूवमेंट में क्या हो जाता है, वायलेंस हो जाता है, वायलेंस ऑलवेज टेक प्लेस, सो बेटर नॉट टू डू एनी मास मूवमेंट। कौन सोच रहा था पेट्रोल पड़ा नहीं थे, अभी स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है, नो मास मूवमेंट। Okay, and the second radicals were there. They believed that more mass movement. Fine. So इसमें था जवाहरलाल नेहरू। हाँ, जवाहरलाल नेहरू and सुभाष चंद्र बोस. They wanted broad-based movement. Fine. Now 1926 was the year in which agriculture prices fall down. Why? Because of Great Depression period. Great Depression period. The whole world was suffering by Great Depression. So that is why agriculture prices fall down. And agriculture prices collapsed in 1930. So farmers' whole countryside was in turmoil, means tension. During that time, Simon Commission was set up. You heard the Simon Commission? Mm-hmm. Maybe? Simon Commission was set up by which government? British government. Which government? British. Tory government. Tory government. Simon Commission was set up by Tory government. To visit to India, how many members were there? Five members. Who was the head? John Simon. Why it came to India? To decide the future of India and why there are many conflicts. Okay. Salt March. The most important topic. Salt March. Now Mahatma Gandhi decided to launch a movement. And that movement is started with Salt March. Namak ka tisra mahina. Okay. 31st January. 1930, okay, Mahatma Gandhi sent a letter, not wrote a letter, Mahatma Gandhi sent a letter,
भेज दिया, लिखा नहीं भेजते मतलब पहले लिख लिया होगा 1930 को 31 जनवरी को भेज दिया। इसमें कितना डिमांड्स आएगा? 11 डिमांड्स। इस लेटर में 11 डिमांड, लेटर लिख के 11 डिमांड नहीं मांगा, कुछ डिमांड तो पूरा जनरल डिमांड था। जनरल डिमांड का मतलब पूरा इंडियंस लोग के लिए था, कुछ डिमांड पूरा इंडियंस को इफेक्ट करने वाला था और कुछ की डिमांड पर्टिकुलर ग्रुप के लिए था, स्पेशल ग्रुप के लिए, कम्युनिटी के लिए। हाँ, स्पेशल ग्रुप्स के लिए, जैसे कि हो गया फार्मर्स के लिए कुछ रहा हो, कुछ हो सकता है कि वो लोग टीजेंट्स के लिए हो, कुछ इंडियन सोल्जर आर्मी के लिए, इन लोग के लिए हो, कुछ ऐसा। क्यों ऐसा डिमांड मांगा? ताकि जब वो मोर लॉन्च करे सिविल डिसबिलिटीज मूवमेंट तो उसमें ज्यादा से ज्यादा इंडियन पार्टिसिपेट करे, क्योंकि अगर 11 डिमांड्स में से अगर कुछ भी डिमांड नहीं मानता है तो पूरा इंडियन गुस्सा हो जाएगा। जब गुस्सा हो जाएगा तो लोग क्या करेगा, जब सिविल डिसबिलिटीज कैंपेन लॉन्च करने का बात था उसमें बहुत सारा इंडियंस लोग पार्टिसिपेट करेगा। महात्मा गांधी का टारगेट था मास पार्टिसिपेशन, जितना ज्यादा इंडियन पार्टिसिपेट करेगा उतना मतलब जबरदस्ती उसको पता था नहीं मानेंगे, इसलिए 11 डिमांड भेजा। 11 डिमांड, और इसका ये समझा वो 11 डिमांड भेजा और उसको पता था ब्रिटिशर्स लोग नहीं मानेगा, वो लोग नहीं मानेगा तो और ज्यादा लोग आएगा उसका ग्रुप में, तो बस उसी के लिए वो 11 डिमांड होगा, तभी तो मास मूवमेंट होगा ना, उसको पता, वो इसलिए स्पेशल ग्रुप्स का भी डिमांड रखा। हां, स्पेशल जनरल का भी रखा, स्पेशल ग्रुप्स का भी रखा, सबके लिए पर्टिकुलर भी रखा, क्योंकि उसको पता था कि पर्टिकुलर रखने से तो आएगा ही सब। उसका दिमाग के साथ साथ टकला में भी था। ओके, तो सोशल ग्रुप 11 डिमांड, सबसे इंपॉर्टेंट डिमांड इसमें क्या था? एंड ऑफ ब्रिटिश गवर्नमेंट सॉल्ट टैक्स। अब देखो सोल्ट में महात्मा गांधी को क्या नजर आता है? पावरफुल सिंबल जो पूरा कंट्री को यूनाइट कर सकता है। कैसे? सब खाते हैं, क्योंकि सोल्ट एवरी हर कोई खाता है, कॉमन सोल्ट, चाहे लिटरेट हो इलिटरेट हो, हिंदू हो मुस्लिम हो, लो कास्ट हाई कास्ट, मेल फीमेल कोई भी हो, सबको क्या चाहिए? सोल्ट चाहिए। ये एसेंशियल थिंग है, एसेंशियल बहुत ही जरूरी चीज है फूड का। अब इसमें ये सोल्ट टैक्स था क्या? सोल्ट टैक्स जानने के लिए पहले हम लोग को समझना पड़ेगा सोल्ट लॉ, सबको पता है। हाँ, बोलो बोलो। इसमें लोग सॉल्ट इंडियन लोग को निकालने के लिए मना किया था, क्यों? हाँ, गवर्नमेंट का मोनोपोली था, मोनोपोली में से एक अधिकार राज, मोनोपोली कि सॉल्ट कौन कहाँ बनेगा? इंग्लिश फैक्ट्री में ही बनेगा, इंग्लिश फैक्ट्री में ही सॉल्ट बनेगा। ये इंग्लिश फैक्ट्री, इंडियंस लोग अपना फैक्ट्री सेटअप नहीं कर सकता, इंग्लिश फैक्ट्री में ही बनेगा। और बनने के बाद क्या करता था ब्रिटिश लोग? हेवी टैक्स लगा करके उसको मार्केट में सेल करता था। ये था सोल्ट लॉ। मोनोपोली कैसे था ब्रिटिश का? क्योंकि ओनली सोल्ट शुड बी अलाउड टू बी मेड इन इंग्लिश फैक्ट्री, सिर्फ इंग्लिश फैक्ट्री में ही बनेगा, ऐसा था ये सोल्ट लॉ। तो अब जो है इंडियंस वर नॉट अलाउड टू मेक द सोल्ट। अब सोल्ट टैक्स हटाने का महात्मा गांधी बात किया है, ठीक है तुम लोग बनाओ अपना फैक्ट्री में लेकिन टैक्स तो मत लगाओ, सस्ता हो जाएगा तो ब्रिटिश अपने आप ही ये हटा देगा। जब उन लोगों को फायदा ही नहीं होगा यहाँ पे तो लोग क्यों इंडियन लोग को अलाउड नहीं करेगा, करेगा ही। तो महात्मा गांधी सीधा यहाँ पे अटैक किया सोल्ट टैक्स पे कि सोल्ट टैक्स ही मत लगाओ, चलो बनाओ ब्रिटिश फैक्ट्री में बनेगा बनने दो लेकिन सस्ता होना चाहिए, जब सस्ता होगा तो ब्रिटिश फैक्ट्री। तो इसमें सबसे इम्पोर्टेंट डिमांड सोल्ट लॉ वाला ही था। और ये लेटर जो है ना एक तरह से क्या था, ये लेटर रिक्वेस्ट लेटर नहीं था, ये लेटर अल्टीमेटम था, अल्टीमेटम कि अगर 11 मार्च 1930 तक ये डिमांड फुलफिल नहीं होता है तो इंडियंस लोग क्या करने वाला है? सिविल डिसोबीडियंस कैंपेन लॉन्च कर देगा। ये लेटर लिखा किसको था? वाइस रॉय, इंडिया का वाइस रॉय, उससे कौन था? लॉर्ड आर्विन माउंटबेटन 1947। ये अरविंद मान लिया था बात? नहीं माना, कोई बात नहीं मानी। 11 मार्च का डेडलाइन क्रॉस हो गया, वेरी नेक्स्ट डे महात्मा गांधी ने लॉन्च कर दिया, नेक्स्ट डे ही 12 मार्च नेक्स्ट डे सिविल डिसबोर्डियंस कैंपेन को लॉन्च कर देता है। 12 मार्च सब क्लास 8 में पढ़ा 1930 क्या स्टार्ट किया महात्मा गांधी? दांडी मार्च। दांडी मार्च कहां से कहां तक? गुजरात के कुछ मैम, गुजरात साबरमती आश्रम से लेकर के
डांडी, डांडी क्या है, एक कोस्टल टाउन है, कहाँ है, गुजरात में, ये भी गुजरात और ये भी गुजरात, ठीक है, गुजरात से सोचा था ना प्रिंसली स्टेट में नहीं जाएगा, हाँ ठीक है। साबरमती डिस्टेंस कितना है इसके मालूम है, 240 माइल्स पैदल चलना है, 24 डेज में महात्मा गांधी वहां पहुंच जाता है, 24 डेज में 10 मिनट अप्रोक्सीमेटली। और ये वेल प्लान था महात्मा गांधी का, कहाँ पे रुकेगा, कहाँ पे क्या, मतलब किस किस जगह पे स्टॉपेज है, कि कब का जर्नी स्टार्ट करना है, सब वेल प्लान था। तो महात्मा गांधी जहाँ जहाँ भी रुकता था ना, वहाँ पे आसपास का गांव का आदमी लोग महात्मा गांधी को सुनने के लिए आता था। अब महात्मा गांधी उन लोगों को क्या बताता था, मालूम है, सिर्फ दो चीज, पार्टिसिपेट करो, कैसे पार्टिसिपेट करो, पीसफुली मूवमेंट में, जो भी मूवमेंट चलाएगा उसमें पीसफुली पार्टिसिपेट करना है, रिक्वेस्ट करता था महात्मा। सेकेंड, ही एक्सप्लेन्ड द मीनिंग ऑफ स्वराज, सबके लिए क्या एक्सप्लेन किया, रियल मीनिंग ऑफ स्वराज, बिकॉज क्या होता है, वी हैव सीन दैट इन नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट द स्वराज मीन डिफरेंट थिंग्स फॉर डिफरेंट पीपल, था ना, जैसे असम का प्लांटेशन वर्कर लोग के लिए स्वराज का मतलब क्या था, घर जाना, दे शुड बी अलाउड टू गो टू देयर विलेजेस एंड देयर दे शुड गेट व्हाट, लैंड, ट्राइबल पीपल इन आंध्र प्रदेश गुड मीन स्वराज मीन फॉर देम व्हाट, दे शुड बी फ्री टू विजिट देयर टू एंटर द फॉरेस्ट रिजर्व, फॉरेस्ट सिस्टम शुड नॉट बी देयर, इस तरह से अलग अलग मीनिंग था। तो यहाँ पे महात्मा गांधी रियल मीनिंग ऑफ स्वराज टीच करना चाह रहा, सबको जो है रियल मीनिंग ऑफ स्वराज ही बताया था, रियल मीनिंग। व्हेन ही रीच्ड 6 अप्रैल 1930 महात्मा गांधी पहुंच जाता है, कहाँ पे पहुंचता है, डांडी, और वहां पे एक सेरेमनी करके महात्मा गांधी खुद सॉल्ट बनाता है बाय बॉइलिंग सॉल्ट सी वाटर, सी वाटर को बॉइल किया, और वहां पे जो है जैसे ही सॉल्ट बनाया, फर्स्ट लो ब्रेक, कौन सा लो, सॉल्ट बनाना, लो सॉल्ट लो ब्रेक हो गया, इंडियंस मेट द रूल। सर पीसफुल कैसे हुआ, पीसफुल ही सर, अरे कुछ अहिंसा बोले, बोला था नहीं माना, सर नहीं, हां बना दिया, और यही होता है बिगिनिंग ऑफ सिविल डिसऑर्डिनेंस मूवमेंट, जैसे ही सॉल्ट लो बना, सिविल टेक्निकली ये लोग को चलना भी तो रूल ब्रेक था, तो वो तो वायलेंस भी होगा ना, लेकिन लेकिन सिविल डिसऑर्डिनेंस स्टार्ट कब हुआ, जब वो ब्रेक किया है, डिसओबे करना, कोई लोगों को फॉलो नहीं करना, चलना थोड़ी डिसओबे, चलना थोड़ी, चल तो सकता था ना, इसलिए यही जो 6 अप्रैल 1930 को कौन सा मूवमेंट स्टार्ट होता है, सिविल डिसऑर्डिनेंस। क्वेश्चन उसमें है, सॉल्ट लो बहुत पहले से था ना, उसी समय लॉन्च हुआ था, बहुत पहले से था, जब तक जब से ब्रिटिश आ रहा था, तो यहीं से शुरू हुआ क्या, सिविल डिसऑर्डिनेंस, जैसे नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट क्या से स्टार्ट होता था, नॉन कोऑपरेशन, हां अगर कोई आदमी चाहे तो अगर घर पे उसके पास नमक है, पानी में नमक डाला, वो बन गया सॉल्टी वाटर, उसको बॉइल करे उसमें भी फायदा, ये बकवास मत, ये बकवास नहीं है, तो ब्रिटिश नहीं है यार, बकवास नहीं है, चुप रहो, ये बकवास, उसका फायदा क्या हुआ, क्या फायदा, क्या उल्टा और कंबस्ट हो जाएगा सॉल्ट, कम बनेगा। चलो तो ये कितना लोग का साथ स्टार्ट किया था मालूम है, 78 ऑफ द ट्रस्टेड वॉलंटियर्स, इसका पापा बिलीव था, उन लोग का साथ ये दांडी मार्च स्टार्ट हुआ, ट्रस्टेड वॉलंटियर्स, इसको पहले को मार क्यों नहीं दिया गांधी को, 6 अप्रैल 1930 को पहुंच गया और वहां पे सेरेमनी के साथ से सॉल्ट लो, जैसा उस समय पे 78 आदमी था, नहीं उस समय नंबर चेंज हो रहा था, जैसे कि यहां से हम लोग को जाना है चुंबुक दीमा, तो वहां पे यहां का आदमी ले जाएगा हम लोग को वहां तक, फिर वहां से वहां का आदमी साथ जाएगा, ये वाला लोग डेथ हो जाएगा, ये वाला सिस्टम था ताकि किसी का काम ना छूटे, कोई अपना काम भी करता रहे और मार्च भी हो जाए, इस तरह से ये लोग वहां पे पहुंचा। उसके बाद जब ये न्यूज स्प्रेड होता है इंडिया में, तो बहुत सारा आदमी लोग सॉल्ट लो को ब्रेक कर देता है, जब सबको पता चलता है कि महात्मा गांधी ने सॉल्ट लो को ब्रेक किया है, बहुत लोग तो सॉल्ट फैक्ट्री, इंग्लिश सॉल्ट फैक्ट्री के सामने जाकर के ब्रेक करता है, सॉल्ट बना करके डेमोंस्ट्रेट फिर आफ्टर दैट क्या हुआ कि अब जो है सॉल्ट सिविल डिसऑर्डिनेंस मूवमेंट स्टार्ट हो गया, इंडियंस लोग इस बार टैक्स देना ही बंद कर दिया, टैक्स देना, नो रेवेन्यू पे नहीं करेगा, रेवेन्यू पे करना बंद कर दिया, हम लोग अभी तक इनकम टैक्स क्यों मान रहे हैं, अरे वो तो इंडियन गवर्नमेंट का ही फायदा ही है, फायदा है हम तो कॉल्टा,
यहाँ तक कि चौकीदारी टैक्स भी बंद हो गया था। अभी चौकीदारी टैक्स क्या था? टैक्स ही नहीं देगा तो चौकीदारी टैक्स भी नहीं देगा बोला इंडियन। चौकीदारी टैक्स क्या है? चौकीदार चोर है। जैसे कि रेवेन्यू को नहीं देगा, चलो टैक्स नहीं देगा इस बार। मोदी टैक्स नॉन कॉपरेशन में टैक्स देने के लिए मना नहीं किया था, देना था, लेकिन यहाँ पे टैक्स नहीं दे रहा है और चौकीदारी टैक्स भी नहीं दे रहा। चौकीदारी टैक्स क्या है? इन लोग जो घर पे नहीं, इन लोग को पुलिस लोग जो सपोर्ट दे रहा था। हर एक विलेज का एक चौकीदार होता था, ठीक है, वो इंडियन भी हो सकता है, ब्रिटिश भी हो सकता है। यहाँ जो प्रॉब्लम होगा वही सोल्व करेगा। अब इसको जो है सैलरी कहाँ से मिलेगा? ये टैक्स यहाँ रहने वाला आदमी देगा। वो कौन हुआ? चौकीदार। उसको देने वाला टैक्स चौकीदारी टैक्स। ये मतलब पहले चौकीदार बहुत बड़ा चीज था। हाँ, बहुत बड़ा चीज था। अभी तो मोदी है। ये लो वो भी देने के, और विलेज ऑफिशियल रिजाइन कर दिया। बहुत सारा प्लेस में जो है ट्राइबल लोग जो है फॉरेस्ट में एंटर कर दिया, फॉरेस्ट लोग को ब्रेक कर दिया। तो उसके बाद जो है इस तरह से फॉरेस्ट में एंटर करके वुड काट के लाया, कैटल को लाके ग्रेस कराया। तो ये सब मीन्स विमेन लोग लिकर शॉप को पिक करने लगा। लिकर शॉप को पिक मतलब रोक देना, बंद करा देना। लिकर शॉप मतलब? हाँ, जहाँ पे वाइन वगैरह मिलता है। फिर उसके बाद क्या हुआ? बॉयकॉट स्टार्ट हो गया। फॉरेन यूरोपियन गुड्स को बॉयकॉट करना है। ये सब सेम जो नॉन कॉपरेशन में हुआ था वही स्टार्ट हो गया। अब्दुल गफर खान जो महात्मा गांधी का बहुत ही डिवोट था, हाँ, उसको जब पुलिस अरेस्ट कर लेता है कहाँ पे? पेशावर पाकिस्तान में 1930 में। तो क्राउड इंडिया, हाँ, तो फिर क्राउड एंग्री हो जाता है पेशावर में, रोड में आ जाता है। जब वो रोड में आ जाता है तो पुलिस जो है एक्टिव हो जाता है और वो लोग जो है फायरिंग वगैरह आदमी लोग पे कर देता है। सर पेशावर तो महाराष्ट्रियन उसमें आता होगा ना? पाकिस्तान में इस बार नहीं, लेकिन पहले, हाँ, पहले बॉम्बे ना। तो अब क्या हुआ? महात्मा गांधी भी अरेस्ट हो जाता है। महात्मा गांधी का अरेस्ट होने के बाद सोलापुर में, सोलापुर बहुत इम्पोर्टेंट है, सोलापुर में जो है वर्कर लोग जो है ये लोग मूवमेंट में पार्टिसिपेट करने लगते हैं। सोलापुर में जब महात्मा गांधी अरेस्ट होता है उसके बाद क्या करने लगते थे? प्रोटेस्ट करने लगता है सोलापुर में। जैसे कि क्या किया है लोग? म्युनिसिपल बिल्डिंग को अटैक करने लगा। पेशावर में क्यों किया? वहां पे भी किया, पुलिस फायरिंग किया, फिर भी किया। ये लोग म्युनिसिपल बिल्डिंग, कोर्ट, रेलवे स्टेशन, कोई भी ऐसा बिल्डिंग जो ब्रिटिश का सिंबल था उसके ऊपर अटैक करना शुरू कर देता है लगभग। अब पुलिस भी बहुत एक्टिव हो जाता है, वो भी बहुत रिप्रेसिव हो जाता है, मतलब पनिश करना शुरू कर देता है। 1 लाख पीपल अरेस्ट हो जाता है एक साल के अंदर। ऐसा सिचुएशन में महात्मा गांधी ने फिर क्या सोचा कि अब ऑपरेशन को सिविल डिसऑबीडियंस को कॉल ऑफ करना है। कॉल ऑफ मतलब बंद, हाँ, क्योंकि बहुत ज्यादा बहुत जगह में वायलेंस हो गया है। अब इसको कॉल ऑफ करना है। और ये कॉल ऑफ कैसे हुआ? कॉल ऑफ गांधी आयरविन पैक्ट। सर इन शॉर्ट ये तो वही चाहते थे, जो जो सपोर्ट कर रहे इंडिया का इंडिपेंडेंस में वो जेल में चला जाए। वही तो, क्योंकि वो एक साल में तो 1 लाख आदमी को जेल में भेज दिया। जेल में चला गया, बहुत गंदा आदमी था। 5th मार्च 1931 इरविन गांधी अरविंद पैक्ट साइन। अरविंद गांधी अरविंद पैक्ट अरविंद होगा, ठीक है, स्पेलिंग गांधी अरविंद पैक्ट साइन होता है 5th मार्च 1931। अब ये पैक्ट का मतलब क्या है कि महात्मा गांधी क्या एग्री किया? सिविल डिसऑबीडियंस मूवमेंट को बंद करते। महात्मा गांधी एग्री किया कि वो सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में जाएगा। सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस कहाँ होने वाला था? लंदन। फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस को रिजेक्ट किया था इंडियंस ने, कोई नहीं गया था। पूरा वर्ल्ड का हो रहा सर? नहीं, सिर्फ इंडिया का लीडर जाएगा वहां पे डिस्कस। जब साइमन कमीशन फेल हो गया तो ब्रिटिश गवर्नमेंट क्या बोला? इंडिया का लीडर लोग को यहाँ भेजो, उन लोग से यही भी मीटिंग करेगा, बात कर देगा, ठीक है। फर्स्ट वाला में कोई नहीं जाता है, सेकेंड वाला में महात्मा गांधी एग्री हो जाता है। कौन सा पैक्ट में एग्री करता है? गांधी अरविंद पैक्ट में। थर्ड चीज क्या हुआ था? लॉर्ड आर्विन क्या एग्री किया था कि जितना लोग भी जेल में है, लीडर्स लोग, पॉलिटिकल प्रिजनर्स जो भी है, उन सबको रिलीज कर दिया, ठीक है, उन सबको रिलीज कर दिया। नाउ वह महात्मा गांधी गया कब यहाँ पे पता है? दिसंबर 1931। मार्च में टैक्स साइन किया, ठीक है, जाता कब है? दिसंबर 1931 में। दिसंबर 1931 तो सर
बाकी साथ में बाकी का टाइम साथ साथ तो छोड़ दिया था आदमी लोग को। वही तो बता रहा है सुनो, जब ये वापस आता है वहां से एंटी हैंडेड, वहां से कुछ नहीं मिला, बात हुआ नहीं, नेगोशिएशन फेल हो गया। महात्मा गांधी जब वापस आता है इंडिया में तो क्या देखता है कि अभी भी पंडित जवाहरलाल नेहरू और गफर खान जेल में अभी तक, और कांग्रेस पार्टी का गवर्नमेंट ने क्या डिक्लेयर कर दिया, इलीगल प्रोटेस्ट नहीं, ऐसा लॉ बना दिया कि प्रोटेस्ट भी नहीं कर सकता, ऐसा लॉ बना दिया कि मार्च में बॉयकॉट भी नहीं कर सकता, ऐसा ऐसा लॉ बना दिया कि मीटिंग भी नहीं कर सकता, ये सब लॉ बना दिया, सब इलीगल बना दिया। तो महात्मा गांधी बहुत ही एंग्री होके या ऑफेंसिव होकर के महात्मा गांधी रीलॉन्च कर दिया, रीलॉन्च इसको रीलॉन्च किया सिविल डिसऑबीडियंस मूवमेंट को फिर से रीलॉन्च कर दिया, लेकिन ये मूवमेंट जाकर के 1934 में मोमेंटम इसका खत्म हो गया, ये मूवमेंट खुद ही बंद हो गया 1934। गांधी क्या कर रहा था? तो फिर सिविल डिसऑबीडियंस मूवमेंट कब बंद हुआ? फाइनली 1934 और उसको महात्मा गांधी का कॉल ऑफ किया था 5th मार्च 1931। तो ये दोबारा रिलॉन्च कब किया होगा? अच्छा सर क्वेश्चन है कि व्हेन डिड सिविल डिसऑबीडियंस एक्ट एंड? जब 5 मार्च लिखे है ना, ये लिखिए, ये लिखना पड़ेगा ना कब एंड हुआ, क्योंकि ये सेकंड टाइम रिलॉन्च वाला एंड। और व्हेन वाज इट कॉल्ड ऑफ? कॉल्ड ऑफ मींस दिस वन 5 मार्च 1931, इसमें कॉल्ड ऑफ वाला। तो यहां पे नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट खत्म हो जाता है सर। वो मतलब लंदन में गया, वो ना मिलने से ही मना कर दिया, मिला बातचीत हुआ पर कुछ फायदा नहीं, फायदा कुछ नहीं हुआ, वापस छोड़े नहीं। अब बताओ नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट में और सिविल डिसऑबीडियंस मूवमेंट में क्या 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 डिफरेंसेस है, ये पूछेगा क्वेश्चन। इसमें एटलीस्ट नेगोशिएशन हुआ था कि ये हो जाए, नहीं उसमें वायलेंस स्टार्ट हो गया था, इसमें वायलेंस नहीं हुआ, इसमें वायलेंस नहीं हुआ, सिविल डिसऑबीडियंस हुआ तो पेशावर में। दूसरा यहाँ पे नंबर ऑफ पीपल ज्यादा पार्टिसिपेट किया, यहाँ पे नंबर ऑफ पीपल लेस पार्टिसिपेट किया, यहाँ पे लॉ को ब्रेक नहीं किया, यहाँ पे लॉ को ब्रेक किया, यहाँ पे सर सिविल डिसऑबीडियंस मूवमेंट के अंदर में सॉल्व पहुंच स्टार्टिंग बिगनिंग वही जो जैसे स्टार्ट हुआ है वो सॉल्व पास अभी तो बोला बर्निंग वाटर से स्टार्ट हुआ सिविल डिसऑबीडियंस मूवमेंट में। और क्या हुआ यहाँ पे बहुत सारा जो है डिफरेंट ग्रुप्स लोग पार्टिसिपेट किया, यहाँ पे डिफरेंट ग्रुप्स बहुत कम लोग पार्टिसिपेट किया। फिर उसके बाद नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट में स्वराज का मतलब डिफरेंट था, यहाँ से भी सबका कॉमन था, यहाँ पे लगभग ऑलमोस्ट वी कैन से दैट कॉमन था जनरल। यहाँ पे वर्कर्स लोग जो है ज्यादा पार्टिसिपेट किया, सिविल डिसऑबीडियंस मूवमेंट वर्कर लोग कम पार्टिसिपेट किया, यहाँ पे इंडस्ट्री का ओनर ज्यादा पार्टिसिपेट किया, यहाँ पे ओनर्स कम किया, यहाँ पे रिच फार्मर्स कम पार्टिसिपेट किया, यहाँ पे ज्यादा पार्टिसिपेट किया। पर सर देखा जाए तो सिविल डिसऑबीडियंस मूवमेंट में जो मिडिल क्लास जो गरीब लोग हैं उन लोग को ज्यादा करना चाहिए। हाँ लेकिन सॉल्ट के ऊपर था। हाँ नहीं किया, लेकिन यहाँ पे वीमेन लोग ज्यादा पार्टिसिपेट किया, यहाँ पे वीमेन लेस नंबर। हाँ और सर इसमें ज्यादा लोग अरेस्ट हुआ, इसमें कम लोग, थोड़ा कम इसमें वो हुआ, इसमें ये नहीं हुआ। इसमें गांधी टेक्निकली जानबूझ के स्टार्ट किया, इसमें एन है उसमें सी है, कौन है इसमें एन है इसमें डी है, सी एम है सी एम है, डाउट्स नहीं है? नहीं है, तो पहले ही है ना इसे पॉइंट है, उसमें एक फुट है उसमें दो पॉइंट है, पचास हजार लेना बोलिए फिर भी।